जय हिंद फ्रेंड्स। आज हम लोग बात करने वाले हैं एसएससी सीएचएसएल 2022 मेंस एग्जामिनेशन के टाइपिंग टेस्ट क्राइटेरिया के बारे में। बेसिकली टाइपिंग को दो भागों में बांटा गया है। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए अलग है और बाकी सब पोस्ट के लिए अलग है। अगर हम बात करें डाटा एंट्री ऑपरेटर के, तो इसके लिए आपको इंग्लिश में टाइपिंग देना होगा। 15 मिनट का टाइम मिलेगा, जिसमें 2000 से 2200 की डिप्रेशन करना है। वहीं बाकी ऑल अदर पोस्ट के लिए बात करें तो इसमें आपको 10 मिनट का टाइम मिलेगा, जिसमें अगर आप यह टेस्ट आप हिंदी इंग्लिश दोनों में दे सकते हैं, लेकिन जो आप फॉर्म भरने समय जो लैंग्वेज सेलेक्ट किया है उसी में दीजिएगा, उसी में देना है आपको। और इसमें आपको हिंदी सेलेक्ट किया है तो 30 वर्ड पर मिनट करना है, और वहीं इंग्लिश सेलेक्ट किया है तो 35 वर्ड पर मिनट करना है। जनरली बात करें तो एसएससी 5 कैरेक्टर को एक वर्ड कंसीडर करके चलता है, तो उसी के हिसाब से आप टाइपिंग कीजिएगा। और वहीं बात हम करें एरर के बारे में, कितना एरर अलाउड है, तो डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आपको प्रीवियस ईयर का एसएससी कट ऑफ देखें तो जनरल के लिए 5% एरर आता है, बाकी सब कैटेगरी के लिए 7% एरर अलाउड रहता है। और वहीं बाकी सब पोस्ट के बारे में बात करें तो इसमें जनरल के लिए 7% अलाउड रहता है, और बाकी सब कैटेगरी ईडब्ल्यूएस हो गया, ओबीसी हो गया, एससी एसटी, ईएसएम, एचएचबीएच, डबल एच, इस सब के लिए 10% एरर अलाउड रहता है। बस यही क्राइटेरिया है। थैंक यू।